भाई लोग कैसा है तुम्हारा गायतोंडे इस पैक सबको मार मार के ना छिछलेदार मचा देगा। अरे जल्दी कर साले को, अपन को पीछे से गोली मारा साला छोड़ेगा नहीं, माता चौथ सामने जो भी आएगा मरेगा। मैं क्या ना जब से अभी ना उड़ी देख कर आया है ना, ऐसा अपन को डिसाइड किया आज अपन सर्जिकल स्ट्राइक करेगा। मैं क्या बोलता है ना, लड़ने का नहीं, सामने आने का, सीधा टोक देने का। मैं क्या बोला सालो, कोई बचेगा नहीं साला, कितना भी बड़ा स्क्वाड होगा गायतोंडे से बड़ा स्क्वाड ना है, ना होएगा ना हो सकता है, समझा क्या। सबको मार के सबके गढ़ से चुगनों निकालेगा तुम्हारा गायतोंडे। मस्त पेलता सबको। कह रहा भाई लोग मजा रेला है क्या, देखा अपन कैसा भालू को पहन के भाग रेला है, लेकिन पेटा वालों को नहीं बताने का, वरना बट के पेट में गोली मारेगा साला। मार रहे चौथ गाड़ी से भागेगा तुम लोग, इतना छर्रा मारेगा साला, बीन बीन के आदमी रईस हो जाएंगे। आज बैठ रहा है गाड़ी में, ये देख साला हार्दिक पांड्या ये घूम रेला है, तेरे को लगा बचेगा साला। मैं क्या बोलता है ना भाई, अगर मुंह अच्छा नहीं ना आदमी को बात अच्छा करना चाहिए, समझा क्या। बाकी आप लोग समझदार हैं, अपन हार्दिक पांड्या के बारे में बोल रहा है साला, औरत लोगों के बारे में गलत नहीं बोलने का, समझा क्या। हाँ अरे मैं साला किसी को नहीं छोड़ेगा। मैं क्या बोला, अपन के अंदर ना ऐसा पावर आ गया, ऐसा लगता है जनरेटर फिट करके आया अपन में। साला पेड़ के पीछे छुपेगा साला, कितनी बार बोला है ना पेड़ को बचाओ, साला इतना पेड़ काटेला है ना तू बच जाता, लेकिन अपन तेरे को ठोकेगा। मरा साला, अब इधर पे पेड़ होता तो बचता ना, इसलिए बोलता हूँ ट्री लगाने का, समझा क्या। क्या है ना, गेम खेलते खेलते अच्छी बात करना भी जरूरी है। सबके गाँव से तीतर निकला करे आज ये तेरा फैजल, अपुनिच फैजल है, अपुनिच अश्वत्थामा है, अपुनिच गायतोंडे, क्या ना मस्त आदमी है ना अपन ना। भाई लोग बचेंगे नहीं, ये टेंशन नहीं लेने का। आधार चौथ उचक के भाग रहा है साला, घुटना जवाब दे दिया गया ना, बच के सामने इधर पे छुपेला है, टेंशन मार आधार चौथ। मैं क्या बोला था भाई लोग, कैसा लगा आपको ये अपना सर्जिकल स्ट्राइक। हाँ मस्त मजा आया ना, लेकिन टेंशन नहीं लेने का, कंटिन्यू करेंगे इधर पर, डबल चिकन डिनर लेगा। तेरा किधर भाग रहा रे, गाड़ में गोली दिया, ऐसा टेंशन नहीं लेने का। क्या है कि आजकल अपन का कोर्ट भी ना अलाउ कर दिया कि तुम लोग किसी का गाड़ मार सकता है, अपन भी मारा, गलत क्या किया साला, इतने टाइम से कुक्कू अपनी गाड़ मारा, अपन का भी कुछ बोला क्या। तो ऐसा बनता है, एडजस्ट करने का मांगता है, मार रहे सबको, धुआं धुआं कर दे रहे, ये बोझ मरेगा सबको। चौप साला कोई नहीं बोलेगा, अपन का गेम का स्टाइल देख, आज ना अपन ग्रोजा लेके ना सबका ब्रोजा कर देगा, देखना कि माँ का किधर जा रहे ला रहे, जल्दी गाड़ी में बैठा, कोई नहीं बचेगा रे, कोई नहीं बचेगा, चढ़ा दे गाड़ी, सलमान खान बनने का एकदम गाड़ी चढ़ा दे, कोई कुछ नहीं होगा, अपन निपट लेगा, समझा क्या। गायतोंडे भाव के आदमी लोग हो तुम लोग। अपन को जब से उड़ी देखा ना, अपन को सर्जिकल स्ट्राइक वाला भूत चढ़ेला है, ये देख साला हीरो बन के जाता है, साले को ज़्यादा तीतर बनने का शौक है। मैं बताएगा साला तीतर कैसे बनता है, ये देख बच रहा था। मैं बोला मोट के पिछवाड़े में नहीं मारने का, खाली कुक को मार सकता है अपने पिछवाड़े पे, समझा। पीछे से अलाउ अपन खाली कुक्कू को करता है, बाकी को क्या ना अपन सामने से ही ऐसा करके ठोक देता है। जल्दी जल्दी, ये साला पेड़ के पीछे छुपा है, पत्थर के, मेरे को लग रहा है गुम्मा फेंक के मार दूं तब भी मर जाएगा साला, ये गोली बर्बाद कर रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, अब उनका काम है इधर जीतने का। क्या भाई लोग देखा ना डबल चिकन डिनर, कैसा लगा तुम लोगों को।